खतरनाक और विख्यात अमेजन नदी के बारे में तो आप जरूर जानते होंगे, लेकिन एक गौर फरमाने वाली बात यह है कि क्या आपने कभी ये नोटिस करा है कि अमेजन नदी पर कोई भी पुल क्यों नहीं है, यानी कि कोई ब्रिज क्यों नहीं बनाया गया। दरअसल अमेजन नदी में बरसात में बहुत ज्यादा पानी भर जाता है, जिसकी वजह से यह पता नहीं चल पाता कि कौन सा किनारा बचेगा और कौन सा नहीं। इसलिए पता नहीं लग पाता कि पुल बनाए तो बनाए कहाँ, क्योंकि अमेजन नदी के आसपास कोई बड़ा शहर है नहीं और नदी अमेजन जंगलों में ही बहती है। साथ ही साथ अपना मार्ग भी बहुत जल्दी बदलती है। हालांकि छोटी मोटी आबादी जो अमेजन के जंगलों में निवास करती है वो नदी पर नाव, बोट आदि का प्रयोग करते हैं, जो सस्ता और सुलभ भी पड़ता है। इसलिए किसी ने भी वहाँ ब्रिज बनाना जरूरी नहीं समझा। ऐसे ही फैक्ट्स और नॉलेज के लिए आप हमें फॉलो कर लीजिए और अगर आप हमें यूट्यूब पे देख रहे हैं तो हमें सब्सक्राइब करना ना भूलिए।